तक मैं आज यहाँ इस हाई कोर्ट कम्प्लेक्स में आया था, यहाँ सबॉर्डिनेट कोर्ट्स भी हैं, तो मैं देखने आया था कि कौन सी चीज़ें इम्प्रूवमेंट के लिए ज़रूरी हैं। तो एक अहम डिमांड जो मेरे पास आज आई वो ये थी कि यहाँ हमारे जितने भी कोर्ट कम्प्लेक्सेस हैं, कोर्ट रूम्स हैं, उनके यहाँ बड़ी मुश्किल है गर्मियों में, उनके लिए इसका एसी का इंतज़ाम नहीं है। यहाँ बारूम का भी यही मसला था, तो मैंने उनके लिए 1 करोड़ रुपया रिलीज़ किया है ताकि बहुत जल्द जितने भी कोर्ट रूम्स हैं, सारे जितने भी हैं, इन सबको एसी लग जाएं ताकि हमारा जो कोर्ट है ये फंक्शन करे अच्छी तरह से, और जजेस या वकील जो वहाँ पे यहाँ लिटिगेंट्स भी हैं जो कोर्ट रूम्स में होते हैं उनको कोई दिक्कत ना हो गर्मी के महीने में। तो हमने 1 करोड़ रिलीज़ कर दी, और बाकी भी मैं देख रहा हूँ क्या ज़रूरियात हैं इस कोर्ट के लिए। ये हम गवर्नमेंट की प्रायोरिटी है कि इंसाफ मुहैया होना चाहिए लोगों को, आम आदमी को इंसाफ मिलना चाहिए, और इंसाफ के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारी अदालतें जो हैं इनको फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, हमारे वकील हैं इनको फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, और जो लिटिगेंट लोग होते हैं जो अदालतों में आते हैं उनके लिए भी सहूलियात होनी चाहिए।